अगर आपके पास Realme GT7, 7T या फिर Pro सीरीज़ का कोई सा भी फ़ोन है तो यहाँ पे आप डायल पैड साउंड को टर्न ऑफ कैसे कर सकते हैं। तो कभी भी आप इस टाइप से डायलर ओपन करते हैं, कोई भी नंबर डायल करते हैं तो इस टाइप से आपने साउंड नोटिस किया होगा, इस टाइप से। तो अगर आपको एक आधा नंबर डायल करना होता है तब तो इतनी प्रॉब्लम नहीं क्रिएट करता है, बट अगर मान लीजिए आप बार बार डायल करके नंबर मिलाते हैं कहीं पर भी, या फिर आप शांति जगह पे कहीं पर भी बैठे हैं, या फिर रात के टाइम भी आप कभी इसको ऑपरेट करते हैं तो ये साउंड आपको थोड़ा सा इरिटेटिंग लगता है। तो अगर आप साइलेंटली किसी भी नंबर को डायल करना चाहते हैं, इसके लिए आप सेटिंग्स के ऑप्शन पे चले जाएंगे, स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ से आपको मोर साउंड्स के ऑप्शन पे क्लिक करना है। डायल पैड टोन का आपको ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ से इसको टैप करके आप ऑफ कर देंगे। अब यहाँ से आपको बैक करना है, टच करेंगे तो यहाँ पे अब आप कोई भी नंबर डायल कर लें, इससे साइलेंटली ये डायल हो जाएगा। और अगर इसको डायल करने पे आपको वाइब्रेशन का इस टाइप से हो रहा है, वाइब्रेशन आ रही है अगर आपको नंबर डायल करने में, इसके लिए भी आपको इस टाइप से साउंड एंड वाइब्रेशन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। नीचे आपको हैप्टिक्स का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ से आप इसे ऑफ़ कर देंगे तो ये जितने भी आपके टच साउंड्स होते हैं जैसे बैक करने का या फिर कोई भी नंबर डायल करने का, आप देख सकते हैं यहाँ पे ना कोई आपको वाइब्रेशन आएगी ना कोई साउंड आएगा। इस टाइप से आप इसको सेट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।